कविता मेरी अभिलाषा। हमारी कविता का शीर्षक है मेरी अभिलाषा। इसके कवि श्री द्वारिका प्रसाद महेश्वरी जी हैं। श्री द्वारिका प्रसाद महेश्वरी जी ने बहुत से काव्यों कथाओं की रचना की है जो शिक्षाप्रद व प्रसिद्ध हैं। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो महेश्वरी जी की प्रसिद्ध रचनाओं में से एक है। मेरी कविता प्रकृति की विशेषताओं से हमें अवगत कराती है। इस कविता का पाठ करने के पश्चात प्रकृति को देखने के हमारे नजरिए में बदलाव आएगा। कवि प्रकृति से प्रेरणा लेकर अपने व्यक्तित्व को और संवारना चाहते हैं। उन्होंने अपनी अभिलाषा इस कविता के माध्यम से अभिव्यक्त की है। पाठ करते हैं। मेरी अभिलाषा। सूरज सा चमकूं मैं, तारों सा दमकूं मैं, झलमल झलमल उज्ज्वल चंदा सा चमकूं मैं। मेरी अभिलाषा है। फूलों सा महकूं मैं, विहगों सा चहकूं मैं, गुंजित कर वन उपवन कोयल सा कुहकूं मैं। मेरी अभिलाषा है। नभ से निर्मलता लूं, शशि से शीतलता लूं, धरती से सहन शक्ति, पर्वत से दृढ़ता लूं। मेरी अभिलाषा है। मेरी अभिलाषा। अभिलाषा का अर्थ है इच्छा, विश, डिजायर। कविता का पाठ करेंगे और फिर इसका अर्थ समझेंगे। सूरज सा चमकूं मैं, तारों सा दमकूं मैं, झलमल झलमल उज्ज्वल चंदा सा चमकूं मैं। मेरी अभिलाषा है। सूरज सा, सूरज के समान, लाइक द सन। सूरज, सूर्य, भास्कर। सूरज को इंग्लिश में सन कहते हैं। सन। चमकूं मैं, चमकना मतलब दमकना। शाइन, टू शाइन। सूरज सा चमकूं मैं, कवि कहते हैं कि वो सूरज के समान चमकना चाहते हैं। He wants to shine like the sun. तारों सा दमकूं मैं, तारों सा, तारों के समान। तारा मतलब सितारा या स्टार। दमकना, तेजी से चमकना, स्पार्कल करना। जिस प्रकार रात के समय आकाश में तारे जगमगाते हैं, तारे दमकते हैं, स्पार्कल करते हैं, कवि उसी तरह तारों के समान दमकना चाहते हैं। He wants to sparkle like star. झलमल झलमल उज्ज्वल चंदा सा चमकूं मैं। झलमल झलमल उज्ज्वल। उज्ज्वल का अर्थ होता है चमकीला, ब्राइट। चमकीला अर्थात ब्राइट। चंदा सा चमकूं मैं। चंदा अर्थात चंद्रमा। चंदा सा, चंद्रमा के समान, चांद के समान। चंदा का पर्यायवाची शब्द होता है चंद्र, चांद। इंग्लिश में इसे मून कहते हैं। कवि सूरज के समान चमकना चाहते हैं, तारों के समान दमकना चाहते हैं। वे चाहते हैं कि वे चंद्रमा के समान चमकें। जिस प्रकार आकाश में, आकाश के अंधियारे में, रात के अंधियारे में चंद्रमा अपनी रोशनी बिखेरता है, उसी प्रकार कवि चंद्रमा के समान चमकना चाहते हैं। मेरी अभिलाषा है, आई विश, मतलब कविता में ये कवि की अभिलाषा है, कवि की इच्छा है। फूलों सा महकूं मैं, विहगों सा चहकूं मैं, गुंजित कर वन उपवन कोयल सा कुहकूं मैं। मेरी अभिलाषा है। फूलों सा, फूलों के समान, फूल, फ्लावर, फूलों सा, फूलों जैसा।
फूलों के समान। महकूं मतलब महकना, खुशबू देना, फ्रेग्रेंट। कवि फूलों के समान महकना चाहते हैं। He wants to smell like flower। जिस तरह फूलों में खुशबू आती है, कवि फूलों की तरह महकना चाहते हैं। विहगों सा चहकूं मैं। विहग पक्षी, पंछी। बर्ड, इंग्लिश में विहग को बर्ड कहते हैं। विहगों सा पक्षी की समान, बर्ड के समान। चहकूं मैं, चहकना मतलब पक्षी की बोली होती है, साउंड ऑफ बर्ड या ट्वीट कहते हैं। कवि पक्षी की समान, विहगों के समान चहकना चाहते हैं। He wants to sound like bird। He wants to tweet like bird। गुंजित कर वन उपवन। गुंजित कर, गुंजित करना मतलब बजिंग साउंड। गुंजित कर वन उपवन, कोयल सा कुहू मैं। वन का अर्थ होता है जंगल, फॉरेस्ट। उपवन का अर्थ होता है बगीचा, गार्डन। कोयल सा कुहू मैं। कोयल सा, कोयल के समान। कोयल को कुकू कहते हैं इंग्लिश में। यह एक पक्षी का नाम है। कोयल सा, कोयल के समान। कुहुकना, बोली, कोयल की जो बोली होती है उसे कुहुकना बोलते हैं। आपने सुना होगा कोयल जब गाती है तो बहुत स्वीट साउंड आता है, बहुत अच्छा साउंड आता है, तो कोयल की बोली को कहते हैं कुहुकना। कवि कोयल की तरह कुहुक के वन उपवन को गुंजित करना चाहते हैं। He wants to sing like cuckoo and buzzing that he wants to spread that buzzing sound, that song in forest and garden। मेरी अभिलाषा है, मेरी इच्छा है, I wish। कवि कहते हैं कि मैं फूलों की तरह महकना चाहता हूँ। I want to smell like flower। विहगों की तरह चहकना चाहता हूँ। I want to tweet like bird। गुंजित कर वन उपवन, कोयल सा कुहू मैं। I want to sing like cuckoo and spread that buzzing sound in forest and garden। This is my wish। नभ से निर्मलता लूं, शशि से शीतलता लूं, धरती से सहन शक्ति, पर्वत से दृढ़ता लूं। मेरी अभिलाषा है। नभ से निर्मलता लूं, नभ आकाश, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्काई। नभ का एक और पर्यायवाची शब्द है गगन। नभ को आकाश और गगन कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में इसे स्काई कहते हैं। निर्मलता, स्वच्छता, प्योरिटी। जिस प्रकार बिना बादलों के आकाश एकदम स्वच्छ दिखता है, साफ दिखता है, कवि भी आकाश की यह क्वालिटी, यह खूबी लेना चाहते हैं। आकाश के समान निर्मल होना चाहते हैं। शशि से शीतलता लूं। शशि चंदा, चांद, इंग्लिश में इसे मून कहते हैं। शशि से निर्मलता, शशि से शीतलता, शीतलता अर्थात ठंडक, कूलनेस। कवि चंद्रमा के समान शीतल होना चाहते हैं। धरती से सहन शक्ति, धरती, भूमि, धरा, अर्थ। धरती के दो पर्यायवाची शब्द सीखेंगे, भूमि और धरा। धरती के समान सहन शक्ति, सहन शक्ति अर्थात टॉलरेंस, स्टैमिना बढ़ाना चाहते हैं अपनी तरह, धरती की तरह। धरती से सहन शक्ति, कवि धरती के समान सहन शक्ति रखना चाहते हैं, अपना स्टैमिना बढ़ाना चाहते हैं, या कह सकते हैं टॉलरेंस रखना चाहते हैं। पर्वत से दृढ़ता लूं। पर्वत, पहाड़, माउंटेन। पर्वत का एक और पर्यायवाची शब्द होता है गिरी। तो हम यहाँ पर पर्वत के दो पर्यायवाची सीखेंगे, पहाड़, गिरी। इसे इंग्लिश में माउंटेन कहते हैं।
दृढ़ता अर्थात मजबूती, फर्मनेस, जिस प्रकार पर्वत मजबूत होते हैं, दृढ़ होते हैं, किसी भी मौसम में, किसी भी आपातकाल स्थिति में पर्वत का दृढ़ता बनी रहती है, पर्वत की दृढ़ता बनी रहती है, उसी प्रकार कवि पर्वत के समान दृढ़ होना चाहते हैं। मेरी अभिलाषा है, आई विश, ये मेरी इच्छा है, अर्थात कवि कहते हैं ये मेरी इच्छा है कि मैं पर्वत की तरह दृढ़ हो जाऊं। इस कविता में इन 4-5 पंक्तियों में कवि ने प्रकृति से कुछ सीख ली है। वे आकाश की तरह, नभ की तरह निर्मल होना चाहते हैं। He wants to pure like sky. शशि से शीतलता लेना चाहते हैं। He wants to become like moon. He wants to take coolness from the moon. धरती से सहन शक्ति। He wants to learn tolerance from the earth. पर्वत से दृढ़ता लो। He wants to learn firmness from the mountain. सा चमकूं मैं, तारों सा दमकूं मैं, झलमल झलमल उज्ज्वल चंदा सा चमकूं मैं, मेरी अभिलाषा है। I wish I shine like the sun, sparkle like the stars. I want to shine bright like the moon. फूलों सा महकूं मैं, विहगों सा चहकूं मैं, गुंजित कर वन उपवन, कोयल सा कूकूं मैं, मेरी अभिलाषा है। I wish to be fragrant like flowers. I want to tweet like a bird. I want to be like cuckoo and spread my voice in the forest and the gardens. नभ से निर्मलता लूं, शशि से शीतलता लूं, धरती से सहन शक्ति, पर्वत से दृढ़ता लूं, मेरी अभिलाषा है। I wish to be clear and pure like sky. I want to take coolness from the moon. I want to learn tolerance from the earth and firmness from the mountain. I have explained this poem, Meri Abhilasha, in English as well for better understanding. Thank you. शब्दार्थ, word meaning, wish, अभिलाषा, desire, अभिलाषा। अभिलाषा का अर्थ होता है इच्छा। आपसे बड़े पूछते हैं आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं, आपकी क्या इच्छा है, क्या अभिलाषा है। सन, सूर्य, सूरज, भास्कर। सूर्य, सूरज, भास्कर, ये 3 पर्यायवाची शब्द हैं। टू शाइन, चमकना। स्टार, तारा। टू स्पार्कल, दमकना। ब्राइट, उज्ज्वल। फ्रेग्रेंट, महकना। बर्ड, विहग, पक्षी, पंछी, ये भी पर्यायवाची शब्द हैं। टू चर्प, चहकना, ये पक्षियों की बोली को चहकना या ट्वीट करना इन इंग्लिश में कहते हैं, चहकना, और इंग्लिश में कहते हैं टू चर्प या फिर ट्वीट। कुकू, कोयल, ये एक पक्षी का नाम है, कोयल, बहुत सुंदर आवाज होती है इसकी। स्काई, नभ, आकाश, गगन। प्योरिटी, निर्मलता, कवि आकाश के समान निर्मल होना चाहते हैं, मतलब स्वच्छ होना चाहते हैं। मून, शशि, चंदा, चांद, चंद्रमा। मून के हमारे पास बहुत सारे पर्यायवाची शब्द हैं। कूलनेस, शीतलता, इसे ठंडक भी कहते हैं। अर्थ, धरती, भूमि, धरा। टॉलरेंस, सहन शक्ति, मतलब सहने की शक्ति। माउंटेन, पर्वत, पहाड़, गिरी। फर्मनेस, दृढ़ता, कवि पर्वत के समान दृढ़ होना चाहते हैं।